साथियों, ये पांचना बांध से बनने वाली गंभीर नदी है जो पिछले कुछ समय से बिल्कुल शांत थी, लेकिन अब इसका स्तर जो है वो धीरे धीरे बढ़ने लगा है। मैं आपको महावीर जी अंचल में भी लेके चलूँगा। वहाँ तो पानी का बहाव जो है वो लगभग 6 फीट तक चल रहा है। और अब यहाँ देखेंगे ना आप, तो लगातार 4 गेट खोलकर पानी की निकासी की जा रही है। जी हाँ, अब भी आप देखिए पांचना बांध के 4 गेट खोलकर पानी की निकासी लगातार जारी है। और इसी के चलते गंभीर नदी का बहाव क्षेत्र, गंभीर नदी का जो क्षेत्र है वो बढ़ने लगा है। और अचानक सवाईमाधोपुर ज़िले में आए बाढ़ के हालात ने यहाँ भी बाढ़ के हालात पैदा कर दिए हैं। और अब गंभीर नदी जो है वो रौद्र रूप दिखाने लगी है, क्योंकि लगातार पांचना बांध से 4 गेट खोलकर पानी की भारी निकासी की जा रही है। अब भी आप देखेंगे तो बिल्कुल बारिश का मौसम हो रहा है और बांध क्षेत्र में भी भारी बारिश की अनुमान जताया जा रहा है। तो आप सभी से भी आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि आने वाले समय में और अधिक गेट खोलकर पांचना बांध से निकासी की जा सकती है, क्योंकि धीरे धीरे बरसात जो है वो अब करौली क्षेत्र में भी आने वाले समय में भारी बारिश की चेतावनी जताई जा रही है। जो बारिश पिछले कुछ समय से लगभग 15 दिन से बिल्कुल शांत था मौसम, और गंभीर नदी भी बिल्कुल शांत थी, पानी की निकासी बंद थी, वहीं अचानक से 23 अगस्त सुबह से पांचना बांध के गेट खोलकर पानी की निकासी जारी कर दी है, वो भी 4 गेट खोलकर। तो इसी से गंभीर नदी जो है उसमें बाढ़ के हालात पैदा हो गए हैं और आने वाले समय में और अधिक गेट जो हैं उनको खोला जा सकता है। साथियों, गंभीर नदी बहाव क्षेत्र के महावीर जी अंचल में आ गया हूँ। करौली के पांचना बांध से निकलने वाली गंभीर नदी जो पिछले कुछ दिनों से शांत थी, क्योंकि पिछले लगभग 15 दिनों से पांचना डैम से पानी की निकासी बंद थी, लेकिन यानी 23 अगस्त सुबह से 4 गेट खोलकर पानी की निकासी की जा रही है। और देखिए गंभीर नदी जो है वो बिल्कुल अब आपको रौद्र रूप में दिखाई देगी। जी हाँ, जो पानी का बहाव शांत था अब वो आपको बिल्कुल बहुत तेज़ दिखाई देने वाला है। जी हाँ, ये श्री महावीर जी का क्षेत्र है। जैन धर्म का सबसे बड़ा स्थान श्री महावीर जी, करौली के पांचना डैम से लगभग 30 किलोमीटर दूर ये महावीर जी की पुलिया है। और इस तरफ आप देखेंगे ना तो बिल्कुल अब जो पानी है उसका फ्लो धीरे धीरे बढ़ रहा है, क्योंकि सुबह से 4 गेट खोलकर पानी की निकासी की जा रही है। अगर आपको मैं दूसरी ओर से दिखाऊं तो इस ओर भी देखिए आप कि पांचना बांध से जो बनने वाली ये गंभीर नदी है इसका स्तर धीरे धीरे बढ़ रहा है। यहाँ गंभीर जी के अंदर एनीकट बना हुआ है, ये देखिए यहाँ पर एनीकट है जो बिल्कुल डूब गया है। पिछले कुछ दिनों में तो वो दिखाई दे रहा था यहाँ पे, क्योंकि डैम से पानी की निकासी बंद थी, लेकिन अब 23 अगस्त सुबह से पांचना बांध के 4 गेट खोलकर पानी की निकासी की जा रही है। और जिससे एक बार फिर से गंभीर नदी ने अचानक से विकराल रूप ले लिया है, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से पानी की निकासी नहीं थी। और अब आप देखिए, ये देखिए आप बिल्कुल इसका बहाव जो है वो बहुत तेज़ है और बांध में लगभग 6 फीट तक पानी है। जी हाँ, गंभीरी नदी में 6 फीट तक पानी चल रहा है। और ये जो पुलिया आप देख रहे हैं ये जैन धर्म का सबसे बड़ा स्थान श्री महावीर जी है और ये महावीर जी की पुलिया है। और अब आप देखिए कि गंभीर नदी में धीरे धीरे पानी का स्तर जो है वो बढ़ रहा है। अतः आप सभी से, प्रशासन की ओर से भी मैं अपील करता हूँ कि आप गंभीर नदी बहाव क्षेत्र से दूर रहें। सवाईमाधोपुर के अंदर बहुत ज़बरदस्त बारिश है, कल से बाढ़ की स्थिति है, इसी वजह से पांचना बांध में पानी की आवक जो है वो बढ़ रही है। हालांकि अगर करौली में बात करें तो इतनी बरसात नहीं है, लेकिन सवाईमाधोपुर में होने वाली बारिश से अब पांचना बांध में पानी की जो है वो खतरनाक आवक हो रही है और उसी के चलते अब पानी की निकासी की जा रही है। आने वाले समय में क्या स्थिति रहती है उसकी भी मैं आपको अपडेट देता रहूँगा। तब तक आप गंभीर नदी बहाव क्षेत्र से दूर रहें, नदी नालों झरनों से दूरी बनाए रखें, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से गंभीर नदी जो शांत थी अब वो धीरे धीरे उफान पर है। अतः आप सभी से मैं अपील करता हूँ कि आप गंभीर नदी के बहाव क्षेत्र से दूर रहें। जी हाँ, देखिए अब आप देखेंगे ना तो इसका बहाव धीरे धीरे काफ़ी बढ़ रहा है। पांचना डैम की भी मैंने वीडियो डाली है, उसमें आप देख सकते हैं कि पांचना डैम के 4 गेट खुले हुए हैं। कल की न्यूज़ के साथ फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें, सावधान रहें। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।